ओके सर। ओके सो लेट अस स्टार्ट द क्लास। यस बोलिए। कैन आई स्पीक समरी ऑफ दिस चैप्टर? एक्चुअली योर वॉइस इज नॉट कमिंग क्लियरली। ओके विल यू स्पीक वंस अगेन मोर सृजा? सर शी वांट्स टू समराइज। सर कैन आई स्पीक समरी ऑफ दिस चैप्टर? या यू कैन स्पीक। यस स्पीक। In this story, Kezia was a little girl. She feared from her father. She thought that her father was like a giant. She was afraid of her father and always avoid him. Kezia's father worked in an office. He went to office in the morning. When he see her father go to his office, she feel relaxed. In the evening, the girl's father come back. He spoke loudly in the house. Kezia feared her father's loud voice. Her mother would ask her to go and take off his father's shoes. Her grandmother wanted her to understand her parents better and would ask her to go to the drawing room and talk with her parents. But she found them always mother reading and father stretched out on the sofa. One day, grandmother told her that her father's birthday was next week and she suggested to make a pin cushion for gift. Kezia stitched the three sides of the pin cushion. She wanted to stuff it something. She found some sheets of fine paper from her mother's room. She tore the sheets off to stuff the pin cushion and stitch the fourth side. By mistake, she had used the paper which contained her father's very important speech for the port authority. Her father were very angry with her. He tried to explain the reason, but her father cannot listen anything. His father punished him with a ruler. Then her grandmother came and she said to grandmother that why God had made fathers. One evening, Kezia saw her neighbors, Mr. McDonald. He saw playing with his five children, laughing and enjoying with them. Now, she saw that there were different kinds of father in the world. Her own father was very cruel. After a few days, her mother became ill. Her grandmother took her to the hospital. Kezia was alone in the house with the cook. Very good. Very good, Drishti. You have spoken very well. Okay. Any more guys want to speak? Otherwise, I will give a chance at last everyone. Okay. Nakhat, I will give you a chance. Okay. Right now, we have to complete this chapter. Apurva, definitely. I will give chance to everyone. But right now, you have to show your patience and complete the chapter. Very good, guys. As you are raising your hand for speaking the summary, it seems very good. ओके ये बहुत अच्छा लग रहा है कि आप सभी अपने हैंड को रेज कर रहे हो समरी बोलने के लिए। इट मींस दैट यू आर गेटिंग वेरी वेल समरी। ओके यू आर अंडरस्टैंडिंग द चैप्टर, दैट इज वेरी रियली गुड। जैसे आप समझ रहे हो और बोल रहे हो, बता रहे हो, इट सीम्स वेरी गुड गाइज। ओके एंड कीप इट अप, वेरी गुड। आई विल गिव चांस टू एवरीवन। समीर, अदिति, अक्षर, ओके मेनी मोर गाइज, दे आर रेजिंग देयर हैंड। I will give chance to everyone. Very good, Samir Anand. I will give Srija. I will give chance to you also. But right now, okay. Yes, Nakhat, I will give you chance. Okay, yesterday I wanted to hear from you, but we had lateness of time. That's why. But today it was in my mind that I will ask from you. Getting Nakhat? Yes, Tanisha, you will in last. Very good. Okay, Samir. So now we have to understand. So can I summarize? Otherwise you are getting. आगे मतलब चालू करूं कि पीछे से फिर से एक बार बता दूं आप सभी को? Tell me. आगे बताइए सर। फिर आगे बताइए। फिर आगे बताइए। Very good, very good. Then listen. तो देखिए होता क्या है? हम लोग यहाँ पे थे ना, the McDonald's live next door. Okay, we are starting from that point. Point number 9. Actually, we have completed that, but once again, we are just going to read that line. And after that, we will complete. Okay, everyone? Okay? Yes, I'm moving forward.
The McDonald's, what a good name, as you know that McDonald's. Okay, the McDonald's live next door. It means here is a story also about the neighbor of Kezia. Okay, in this basically, from this statement, it seems that as McDonald's loving their kids, okay, वो अपने kids को क्या कर रहे हैं, love कर रहे हैं, इसके बारे में बताया जा रहा है, but he she is not getting such kinds of affection from her father. Okay, so now we are just going to complete and understand it. Good evening, Kanishka. Right now, only focus, okay, on your screen and dot messages. Okay, getting everyone? This is quiet enough, Samir. Okay, and Samir, what you have read in your grammar class? आपने ग्रामर में क्या लिखा था कि सर ने अभी फ्यूचर नहीं पढ़ाया है इसलिए पासेस होगा? किस तरीके से होगा? वैसे भी वो आंसर नहीं होगा. Okay, बदमाशी कम. बट अच्छा लगा कि चलो एटलीस्ट आपको ये तो याद है ना कि प्रेजेंट के बारे में यू नो वेरी वेल अबाउट दैट एंड ऑल्सो यू नो द ऑल काइंड ऑफ पास्ट टेंस. गुड. ओके चलिए अब देखो देखते हैं. द मैकडोनल्ड्स लिव नेक्स्ट डोर. दे हैड फाइव चिल्ड्रन. लुकिंग थ्रू अ गैप इन देयर फेंस द लिटिल गर्ल सॉ देम गैपिंग टैग इन द इवनिंग. अब देखो टैग मींस क्या होता है. अ चिल्ड्रंस गेम ऑफ कैचिंग वन अनदर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टैग. द मीनिंग ऑफ टैग इज दैट ओके कैचिंग वन अनदर. वी हैव आल्सो प्लेड दैट गेम राइट. हम लोग भी ऐसे टाइप का गेम खेल चुके हैं. सही बता रहे हैं ना. तो उसी को क्या बोलते हैं टैग. तो यहाँ पे जो मैकडोनल्ड्स थे उनके कितने बच्चे थे. ओके अब देखो उसके आगे देखते हैं लोग. अब देखो वो गैप ठीक है ना. तो उसके जो गेट का गैप था उसी से लुकिंग थ्रू अ गैप ठीक है ना. ठीक है उससे वो देख रही थी कि अब देखो क्या हो रहा है. द फादर विद द बेबी माओ ऑन हिज शोल्डर ठीक है ना. उसके शोल्डर पे बैठ के उनके बच्चे माओ बने हैं ठीक है. खेल रहे हैं. टू गर्ल्स हैंगिंग ऑन द कोट पॉकेट्स रैन अराउंड एंड राउंड द फ्लावर बेड्स शेकिंग विद लाफ्टर. वंस शी सॉ द बॉयज टर्न द होस्ट on him and he tried to catch them laughing all the time. It means from this sentence it wants to say that matlab wo kehna chahte hain is sentence se batana chahte hain theek hai na. aur dekho isi baat ko ye ladki bhi hame bata rahi hai theek hai Kezia theek hai ki wo kafi miljul kar apne bachcho ke sath kafi happy kya karte the rehte the aur uske un logo ke sath game bhi khela karte the. then it was she decided tabhi usne kya decide kiya. then it was she decided there were different sorts of father. sorts means types. okay what is the meaning of sorts. means types. okay sir. yes host means host. host yahan pe host jo word use kiya gaya hai na types ko dekho batane ke liye theek hai. host on him sabhi kya kar rahe the na unke upar chad rahe the khel rahe the. okay ab dekhiye अब देखो अब देखते हैं हम लोग. सडनली वन डे मदर बिकेम इल. अब क्या होता है यहाँ तक तो पढ़े हम लोग ना. देन इट वॉज द डिसाइडेड. देन इट वॉज डिसाइडेड देयर वर डिफरेंट सॉर्ट्स ऑफ फादर. तब केजिया ने क्या डिसाइड किया. आफ्टर वॉचिंग दैट मैकडोनल्ड्स सी हैड डिसाइडेड दैट देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ फादर. ओके इट डजंट मैटर दैट माई फादर इज रूड बट ऑल द फादर्स आर नॉट लाइक माई फादर. ओके वो क्या समझती है कि सभी फादर्स मेरे फादर्स की तरह नहीं होते हैं. मेरे फादर्स रूड हैं. इट डजंट मैटर दैट ऑल फादर्स आर रूड. ओके कि सभी फादर्स क्या होते हैं रूड होते हैं ऐसा कोई मीनिंग नहीं है. ऐसा कोई मतलब नहीं है. अरे बात समझ में ना. यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम. अब देखो अब चलिए आगे देखते हैं. सडनली वन डे मदर बिकेम इल. अचानक क्या होता है एक दिन Kezia की मदर है क्या हो जाती है वो बीमार हो जाती है. एंड सी एंड ग्रैंड मदर वेंट टू हॉस्पिटल ठीक है ना. अब क्या होता है वो और ग्रैंड माँ ठीक है ना उसकी कहाँ चली जाती है हॉस्पिटल चले जाते हैं. द लिटिल गर्ल वॉज लेफ्ट अलोन इन द हाउस विथ एलिस. एलिस कौन है उसके घर पे जो अ पर्सन हु इज अ सर्वेंट ऑन दैट होम. उस घर पे जो पर्सन है जो व्यक्ति है औरत है जनरली ये ठीक है ना वो क्या है क्या है तो वो सर्वेंट है उनसे बात करती है बोलती है ठीक है ना. द कुक वो खाना दैट वाज ऑल राइट इन द डे टाइम. वो बता रही है शी इज सेइंग दैट जनरली एज वी नो अबाउट द हैबिट ऑफ किड्स दे डू नॉट फियर इन द डे बट व्हेन द इवनिंग गोज डाउन आफ्टर दैट व्हेन इट इज द टाइम ऑफ नाइट दे फील
व्हाट हॉरर टाइप ऑफ थिंग्स, ओके वो क्या तू डरावना टाइप का ना वो सोचने लगते हैं, ठीक है उनके दिमाग में आने लगता है और वो क्या रात में डरने लगते हैं। आप सभी में से भी कुछ लोगों को ये होता होगा बचपन में, अकेले में जाना कहीं पे, बोला जाए कि चले जाओ वहां पे, तो आप लोगों को प्रॉब्लम होता होगा, डर लगता होगा, लगता yes, था sir. लगता था कि नहीं लगता था sir, लगता था नो सर किसे नहीं लगता है sir, मुझे सर अभी लगता होगा सर नो सर मुझे भी नहीं about in the age of 8 और 7 years, ओके जब आप 8 और 7 years केस में हो तब बताना, और 5 6 years केस में डर नहीं लगता था सर, लगता था okay. सर थोड़ा थोड़ा सर अभी अब देखो धीरे धीरे एक्सेप्ट कर रहे हैं सब थोड़ा थोड़ा अभी भी लगता है? नहीं है अब क्यों लगता है आशु कुमार यस सर अपूर्वा रंजन नो सर अच्छा नहीं लगता है ओके okay. बोल लो झूठ वेरी गुड अब देखो ठीक है इसलिए नहीं लगता होगा ना किसी घर वाले इसको छोड़कर कभी अकेले नहीं छोड़े हैं ठीक है रात में इसीलिए राइट यही रीजन है राइट एवरीवन यस सर वेरी गुड ओके अब देखो आगे देखते हैं हम लोग ठीक है अब देखो तो वो बता रही है अपने बारे में दैट वाज ऑल राइट इन द डे टाइम मतलब कि सभी दिन के समय में क्या है ठीक है ओके है कोई प्रॉब्लम नहीं है बट इट इज अ टाइम ऑफ नाइट सी फील फियर ठीक है ना उसको बहुत डर लगता है बट व्हाइल एलाइस वाज पुटिंग हर टू बेड सी ग्रीव सडनली अफ्रेड अब वो क्या होता है ना जब ये अपना एलाइस क्या कर रही थी अपना भी बेड लगा रही थी ठीक है ना अभी क्या हो रही डरना इसको स्टार्ट हो गया किसको केजिया को अब देखो वो जाती है और क्या बोलती है व्हाट विल आई डू इफ हैव अ नाइटमेयर अब ये बोल रही है कि मैं क्या करूंगी नाइटमेयर मींस दैट बैड ड्रीम और ड्रीम ओके दैट इज कॉल्ड नाइटमेयर ओके एवरीवन व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नाइटमेयर दैट और अ ड्रीम दैट टाइप ऑफ ड्रीम व्हिच क्रिएट फियर ओके ओके एवरीवन तो देखो यही पूछ रहे हैं कि व्हाट विल आई डू इफ आई हैव नाइटमेयर ठीक है ना कि अगर बुरा सपना आता है तो मैं उस समय क्या करूंगी ओके सीएस देखिए इधर भी सेंटेंस आप देखो आई हैव अ नाइटमेयर ये क्या होगा सिंपल प्रेजेंट में है इधर इफ लगा हुआ है और इधर क्या हो गया आपका सिंपल फ्यूचर टेंस है ना ये पढ़े थे टेंस में ऐसे टाइप का सेंटेंस पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे सो वी हैव टू फोकस देखो इसलिए मैं याद करवाते चलता हूँ ना कि इससे आपका रिवाइज भी हो जाएगा आ रही बात समझ में अब देखो सी आस्क्ड आई ऑफन हैव नाइटमेयर एंड देन ग्रेनी टेक्स मी इनटू हर बेड आई कांट स्टे इन द डार्क इट ऑल गेट्स विस्परी अब देखो ग्रेनी यहाँ पे किसके बारे में बोला गया है तो ग्रैंड माँ के बारे में ओके ग्रेनी किसके बारे में बताया गया है तो ग्रैंड माँ के बता रही है कि जब मुझे रात में अक्सर सपना आता है ठीक है ना बुरा सपना आता है तो ठीक है कौन आता है मेरे पास ग्रेनी आती है ग्रैंड माँ आती है और मुझे लेकर वो अपने बेड पर चली जाती है ओके आई कांट स्टे इन द डार्क और वो बता रही है कि मैं अंधेरे में नहीं रह सकती हूँ ठीक है इट ऑल गेट्स विस्परी क्या होता है ना बहुत डर लगने लगता है समझ में आ रहा है ना तरह तरह का दिमाग में थिंकिंग आने लगता है शी इज टेलिंग ईच एंड एवरीथिंग ओके यू जस्ट गो टू स्लीप चाइल्ड अब देखो एलाइस क्या बोलती है ठीक है ना कि जाओ और जाकर तुम सो जाओ पुलिंग ऑफ हर सॉक्स एंड डोंट यू स्क्रीम वेक योर पुअर पार्ट ठीक है ना अब देखो क्या बोल रहे हैं ना कि अब तुम ठीक है जाना और जाकर वहां पे सो जाओ तुम्हारा जो बेड है हाँ और रही बात ना स्क्रीम मतलब तुम चिल्लाना नहीं तो तुम्हारे जो पुअर पा काफी ज्यादा थके रहते हैं यू नो दैट वेरी बिजी पर्सन तुम्हारे जो पिताजी हैं वो क्या हो जाएंगे जग जाएंगे ओके एवरीवन इस सेंटेंस से किसी को कोई प्रॉब्लम पुअर पा क्या बोला गया है मीन्स दैट द बिजी पर्सन दैट द टायर्ड पर्सन जो काफी ज्यादा थके रहते हैं रात में ओके उसकी बात हो रही है पुअर पा गेटिंग एवरीवन आर यू गेटिंग एवरीवन से यस और नो यस यस सर यस सर वेरी गुड अब चलो देखो इसके आगे हम लोग देखते हैं बट द सेम ओल्ड नाइटमेयर केम बट होता क्या है अगर आप कुछ सोच लो व्हाटएवर यू थिंक डेफिनेटली इट विल हैपन जो कुछ भी आप सोच लोगे वो होगा
ये नेचर होता है, ठीक है ना, ये आपका फैक्ट होता है, वही हुआ उस रात भी, ठीक है ना। इसको आ गया क्या, ड्रीम आ गया, ठीक है ना, वो भी नाइट में बहुत ही पूरा ड्रीम आ गया। द बचर विथ अ नाइफ एंड अ रोप हु केम नियरर एंड नियरर स्माइलिंग दैट dread smile, dreadful smile, while she could not move, could only stand still, crying out, grandma, grandma, she woke up shivering to see father beside her bed and candle in the hand. Okay, अब देखो क्या होता है, वो किस टाइप का, in which type of dream she was seeing while sleeping, ठीक है ना, सोने वक्त वो किस टाइप का ड्रीम देखती है। यहाँ पे बताया गया कि कुचरा रहता है और वो क्या करता है, अपने हाथ में एक नाइफ लेकर उसके सामने क्या करता है, उसकी तरफ नजदीक आते रहता है। यू नो वेरी वेल गाइज द फेस ऑफ कुचरा कैसे दिखते हो, सही में डरावने दिखते हैं ना, दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं। अ पर्सन हु कट्स एनिमल दैट इज कॉल्ड कुचरा। ओके समीर, सर प्लीज रिपीट। अ पर्सन हु कट्स एनिमल, ठीक है, नो सर यार, बट द सेम ओल्ड नाइट मेयर से पिक्चर बोल रहा था। ओके गेटिंग, अब देखो पता क्या है, बट द सेम ओल्ड नाइट मेयर केम द बुचर विथ अ नाइफ एंड अ रोप हु केम नियरर एंड नियरर स्माइलिंग द ड्रेडफुल स्माइल व्हाइल शी कुड नॉट मूव could only stand still, crying out, grandma, grandma, she woke shivering to see father beside her bed, a candle in his hand. Okay, अब देखो होता क्या है, which type of dream वो देखती है, ठीक है ना, we are talking about that. यहाँ पे वो बताया गया है कि किस प्रकार का वो हमेशा, listen everyone carefully, otherwise I will mute all of you. Okay, so you have to hear here, carefully each and everything. Because after completing, I will ask, you know very well about that. And I will ask today from each and every student, not for a few students. Okay, I will ask today to each and every students because we have enough time. Getting everyone? So whatever I'm teaching you, you have to hear it very carefully. That is most important. And especially if we talk in literature, okay, the main thing is that everyone has to hear carefully. That is most important. Getting everyone? Okay. तो देखो वो किस टाइप का वो ड्रीम देख रही है, यहाँ पर उसकी भी चर्चा की गई है। तो कैसा ड्रीम देखती है कि एक जो, ठीक है ना, बुचर है, वो क्या करता है, उसके तरफ नाइफ लेकर और उसके नजदीक आ रहा है, नजदीक और नजदीक आ रहा है, और काफी ड्रेडफुल मतलब होता है ना, भयानक, उसका डरावना क्या रहता है, स्माइल रहता है, और वो कहीं पे भी मूव नहीं कर पा रही है, देख रही है कि मैं एक जगह का एक ही प्लेस पर हूँ। कौन? केजिया। Getting everyone? कौन देख रहा है? केजिया देख रही है। ओके, क्राइंग आउट फादर बिसाइड हर बेड, जब वो चिल्लाना स्टार्ट करती है, सी वो कब वो जग जाती है, ठीक है, और शिवरिंग कांपने लगती है, देखती है कि उसके बगल में कौन है, फादर है, एक कैंडल लेकर आए, ठीक है ना, बोलते हैं व्हाट इज द मैटर, ही सेड, वो बोलते हैं क्या बात है, व्हाट इज द मैटर, ही सेड, किसने बोला, हर फादर, ओके, बोले कि क्या बात है, बताओ मेरे को, ओह बुचर अ नाइफ आई वांट ग्रैनी, ओके, अब वो बता रही है कि बुचर, ठीक है ना, वो है मेरे तरफ चाकू लेकर, वो सारा कहानी के बारे में बता रही है थोड़ा थोड़ा कि मेरी, ठीक है ना, ग्रैंडमा कहाँ है, वो बोलती है ही ब्लू आउट द कैंडल, अब क्या करते हैं उसके फादर कि वो कैंडल को, वन मिनट गाइज, लेट मी म्यूट ऑल ऑफ यू, ओके चलिए, तो अब होता क्या है, ठीक है, वो कैंडल को क्या कर देते हैं, ब्लो कर कर, फूंक मार कर उसे वो क्या कर देते हैं, बुझा देते हैं। उसके बाद अब देखो, ओके, उसके बाद क्या होता है, बेंट आउट एंड कैच अप द चाइल्ड इन हिज आर्म, कैरिंग हर अलोंग द पैसेज to the big bedroom. The newspaper was on the bed. He put away the paper, then carefully tucked up the child. देखो अब क्या होता है ना, वो उसके पास चले जाते हैं, ठीक है, अरे बात समझ में, now listen, tucked up means covered with nicely in bed, ठीक है ना, समझ में आ रही बात,
then carefully tucked up the child. He laid down beside her. ठीक है ना, उसके बगल में क्या करते हैं, सो जाते हैं half asleep. ठीक है ना, still with the butcher smile all about her it seemed. ठीक है ना, she crept close him, snuggled her head under the arm, held tightly to his shirt. अब देखो होता क्या है, उसके बगल में उसके फादर सोए हुए थे, फिर भी उसके ड्रीम में वो बुचर क्या हो रहा था ना, वो आ रहा था. ओके, तो अब इसने क्या किया, अब अपने पापा को और जोर से स्नगल्ड, मीन्स क्या होता है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्नगल्ड, मूव इनटू अ वार्म कंफर्टेबल पोजीशन क्लोज टू अनदर पर्सन. ठीक है ना, किसी भी पर्सन के क्लोज जाकर, ठीक है, कंफर्टेबल पोजीशन में पकड़कर, ठीक है पकड़ना वही कहलाता है स्नगल्ड. तो वो पकड़ लेती है अपने फादर्स को, ठीक है, अंडर हैंड हेल्ड टाइटली टू हिज शर्ट, और शर्ट को पकड़ के काफी टाइटली. देन द डार्क डिड नॉट मैटर. अब देखो क्या होता है, अब उसको वो डार्क अंधेरा काफी कोई मैटर नहीं करता है. अब फादर जैसे ही उसके पास आ जाते हैं वो डरना बंद कर लेती है. ओके एवरीवन, गेटिंग एवरीवन, अब उसको डर नहीं लगता है क्योंकि बिकॉज हर फादर वाज बिसाइड हिम. ओके एवरीवन, ओके वेरी गुड अदिति. अब देखिए, then the dark did not matter. She lay still. Her rub your feet against my leg and get them warm, said father. ठीक है ना, maybe her leg was cold, so her father said that you have to rub your leg with my leg, that will make it okay little bit warm. ठीक है ना, वो क्या कर देगा, उसे थोड़ा सा गर्म कर देगा. ठीक है, तुम मेरे पैर में अपने पैर को क्या करो, रब करो, उसके फादर्स ने बोला. ट्राइड आउट, वो कोशिश कर रहे थे. ही स्लेप्ट बिफोर द लिटिल गर्ल. अब देखो होता क्या है, बिकॉज एज यू नो अबाउट द शेड्यूल ऑफ हर फादर, उसके पिता के शेड्यूल के बारे में आप सभी को ही जानते हो, काफी बिजी शेड्यूल रहता है उनका, हैटिक शेड्यूल रहता है. वो क्या होते हैं, आए थे अपने बच्ची को सुलाने, ठीक है, और उन्हीं से पहले क्या कर गए, ये सोने लगे. अजीब फीलिंग होता है ना, होता कि नहीं होता है, आए उसको सुलाने और उससे पहले ये सोने लगे. ठीक है, अब देखो ये क्या बोलती है, अब ये सुनते हैं हम लोग. अ फनी फीलिंग केम ओवर हर. अब देखो उसके बाद क्या होता है ना, इसको काफी ज्यादा हंसी आता है, ऑब्वियसली सभी को हंसी आएगा. ठीक है, पुअर फादर नॉट सो बिग आफ्टर ऑल एंड विथ नो वन टू लुक आफ्टर हिम. ठीक है ना, अब देखो क्या होता है, अब समझना. इन द बिगिनिंग ऑफ स्टोरी एज यू नो हाउ सी कंपेयर्ड हर फादर, उसने अपने फादर को कैसे कंपेयर किया था, लाइक अ गेंट, गेंट से कंपेयर किया था ना, इतने बड़े बड़े एक्सपेक्टेकल लगा लेते हैं, उसके बाद और टेरिबल हॉरिबल दिखते हैं, वो दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं, ऐसा सारा वर्ड वो बोली थी. अब ये बोलती है कि आप ऐसा नहीं दिखते हो, इतना बड़े आप नहीं दिखते हो. ठीक है ना, फादर नॉट सो बिग आफ्टर ऑल एंड विथ नो वन टू लुक आफ्टर हिम. ओके, अब देखो क्या होता है, अब देखो वो क्या बोलती है, आफ्टर ऑल आखिरकार, वही मैं बता रहा हूँ. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है ना, सी हैज टोटली चेंज हर मेंटालिटी. ओके, अब उसका माइंड क्या होता है, थिंकिंग क्या होता है, चेंज हो गया रहता है. तो यहाँ पर वो हंसकर उसके बाद अपने फादर्स को देखती है जब उसके फादर सोए रहते हैं, और क्या बोलती है, पुअर. पुअर यहाँ पे फिर किसके लिए यूज हुआ है, समझ में आ रहा बात ना, काफी थके रहते हैं. ओके, उसी के लिए यहाँ पे किसका यूज किया गया है, पुअर का. ओके एवरीवन, गेटिंग एवरीवन, that I am telling same thing. Poor father means that a person who is, okay, that what, a person who is very busy in his work. Okay, उसकी बात हो रही है, उसी को बोलते हैं poor. ठीक है, यहाँ पे use किया गया है, उनका जो schedule रहता है उसके बारे में बताया जा रहा है. ठीक है, काफी थके रहते हैं, उसी की बात की जा रही है. Okay, yes Drishti, I am saying tell same thing. ओके, विथ नो वन टू लुक आफ्टर हिम, ही वॉज हार्डर देन ग्रैंड मदर. अब देखो क्या बताइए, ओके, अब देखो, ही वॉज हार्डर देन ग्रैंड मदर. अब देखो, जैसे वो अपनी ग्रैंड मदर को पकड़ के सोती थी, ऑब्वियसली एक मेल का जो बॉडी होता है वो हार्डर होता ही है एक विमेन्स के, अगर कंपेरिजन करते हैं, इफ यू आर गोइंग टू कंपेयर
ओके तो जब वो अपनी ग्रैंड मदर को पकड़ के सोती थी काफी उनका क्या होता था बॉडी सॉफ्ट लगता था बट वो अपने फादर्स को उस दिन ठीक है ना पकड़ के सोई थी तो उनका बॉडी कैसा था हार्डर था तो वही बता रही है ठीक है ना बट इट वॉज अ नाइस हार्डनेस बट बोल रही है कि ये हार्डनेस अच्छा है इसी बहाने तो मैं अपने फादर के पास क्या हूँ सोई हुई हूँ एंड एवरी डे ही हैड टू वर्क एंड वॉज टू टायर्ड टू बी अ Mr. MacDonald, she had turned up all his beautiful writing. She started suddenly and sighed. What is the matter? Asked father another dream. Okay, अब देखो क्या होता है ना तो वो यही बात बताती है कि ठीक है मेरे फादर क्या होते हैं काफी ज्यादा इनका शेड्यूल है जो बिजी है और MacDonald जो है ना उन्हीं की तरह उनका नहीं है ठीक है ना ये काफी ज्यादा क्या हो जाते हैं थक जाते हैं टायर्ड हो जाते हैं अपने वर्क को लेकर दैट्स वाई He doesn't give me time. और यही कारण होता है कि वो मुझे समय नहीं देते ओके सडनली क्या होता है उसके पापा फिर क्या हो जाते हैं जग जाते हैं ओके और बोलते हैं What is the matter? क्या बात है Ask her father. ठीक है ना उसके फादर फिर जग के क्या पूछते हैं ये क्या बात है ठीक है ना बताओ मुझे तो क्या बोलते हैं ये क्या बात है बताओ अनदर ड्रीम क्या फिर तुमने कोई ड्रीम देखा ओह सेड द लिटिल गर्ल ठीक है ना वो क्या बोलती है ओह Said the little girl, my head's on your head. ठीक है ना वो क्या बोल रहे हैं कि मेरा जो हेड है वो आपके हर्ट पे है ना आई कैन हियर इट गोइंग ठीक है ना जो आपका हर्ट बीट है आई कैन हियर मैं सुन सकती हूँ और मैं सुन रही हूँ What a big hurt you have got, dear father. और आपका दिल कितना बड़ा है Okay, dear father, आपका हर्ट कितना बड़ा है यही बता रहे हैं Okay, everyone. So I hope you all are getting. Okay. Anyone? Getting anyone? Everyone? Anuja. Yes, Anuja. Sir, half asleep still. इसका मतलब क्या होगा? Half asleep मतलब ना totally वो नहीं सोए थे. Half asleep. आगे बात समझे? Asleep मतलब sleepy होता है. हाँ, वहाँ पे use किया जाता है इस word को. Okay? Sir, दोनों same word है. हाँ सेम है यहाँ पे मीनिंग यही है अस्लिप मीन्स होता है ना पूरी नींद में नहीं है वो हाफ अस्लिप गेटिंग ओके सर सर एक और लाइन सी हैड टर्न अप ऑल हिज ब्यूटीफुल राइटिंग हाँ वो बता रही है कि जो वो राइटिंग लिखे थे ना उसको वो फाड़ दी थी तभी ना उसके फादर उसको पनिश किए थे सर ये भी है सी स्टेड सडनली एंड साइड इसका मतलब अनसाइड मीन्स होता है ना सडनली क्या होती है ना साइड मीन्स मतलब वो शर्मा जाती है ठीक है ना जब उसके फादर जगते और बोलते हैं क्या मैटर है ठीक है ना उसको बुरा लगने लगता है कि मैंने पेपर फाड़ा था ठीक है ना दैट्स व्हाई माय फादर वाज बीटिंग मी ऑन दैट टाइम सर स्टेड मतलब क्या स्टेड मींस होता है सी स्टेड सडनली अनसाइड ठीक है ना सोचना तुरंत वो सोचने लगती है पुराने बातों को जो हुआ था गेटिंग एनीवन गाइस Anyone who want to ask? चलिए इसके बाद वाला जो है ना उसको हम लोग थोड़ा सा देखते हैं थोड़ा सा आप लोग इसको अच्छे से कर लो माइंड में इसके आगे जो हमारा जो चैप्टर है ओके आप इसका क्वेश्चन आंसर कीजिएगा Rain on the roof. So first of all, tell me guys, how many people like rain? कितने लोगों को बारिश अच्छा लगता है यस दृष्टि यू हैव ऑलरेडी सेड द समरी ऑफ दिस चैप्टर अपूर्वा मी आयुषी शर्मा मी आई लाइक रेन समीर वेरी गुड प्रज्वल आई वेरी गुड बस इतने ही बच्चों को लगता है अच्छा इधर से भी सभी को अपने हैंड रेज कर दिए हैं वेरी गुड गाइज यू हैव बिकम मल्टीपल ओके मल्टी टास्कर Aditya, I think there is some problem in your side. That's why you are not hearing me clearly. Okay. Ashu बोल रहे हैं कि सर ये
Yes, sir, but not more again and again. Yes, definitely. Okay. Okay, guys, let us start the chapter and read. Akshar, kya koi problem hai? No problem. Okay, guys. So now, as we are going to read this chapter, Rain on the Roof. Okay, from this chapter, basically, the narrator wants to share his experience, whatever he has felt. Okay, जो कुछ भी इन्होंने महसूस किया है उसके बारे में ये बता रहे हैं, ठीक है। ये जो बेसिकली स्टोरी है, बेसिकली अगर आप देखिएगा तो इसमें जो नैरेटर है, ठीक है ना, जो बता रहे हैं उसके बारे में आप क्लियरली सुनिए। ये इसमें अपने जब ये लिख रहे हैं ना, व्हाइल राइटिंग दिस पोएम ही इज थिंकिंग अबाउट हिज चाइल्डहुड, वो अपने बचपन के बारे में सोच रहे हैं कि उनको कितना अच्छा बारिश लगता था उस समय भी और अभी भी लगता है, और जब वो, ठीक है ना, नाइट का टाइम होता था और बारिश होते रहेगा या सुबह में, ठीक है, तो पिल्लों के पास, ठीक है, पिल्लों पे अपना सर रखकर सोने में उनको बहुत अच्छा लगता था। इवन उनकी जब माँ देखती थी कि सोए हुए हैं, ठीक है, तो उनको वो डिस्टर्ब नहीं करती थी, वो सारा कुछ उनको क्या होता है, याद आता है। ओके गाइस, एम आई ऑडिबल गाइस? आदित्य बोल रहे हैं कि सर नाउ क्लियर। ओके, ओके एवरीवन, चलिए। व्हेन द स्काई इज कवर्ड विद डार्क क्लाउड्स एंड इट इज स्टार्ट्स रेनिंग, हैव यू एवर लिसन टू द पैटर्न ऑफ सॉफ्ट रेन ऑन द रूफ। देखो पैटर्न इज क्या होता है, वो साउंड, ठीक है ना। व्हेन द स्काई इज कवर्ड विद डार्क क्लाउड्स, जब आप स्काई क्या होता है डार्क क्लाउड से देखते हो ना, काफी ज्यादा क्या होता है, अंधेरा टाइप्स हो जाता है आसमान में, और उसके बाद जब बारिश स्टार्ट होती है और जो रूफ पर आवाज करता है द साउंड ऑफ रेन, हैव यू एवर हर्ड, क्या क्या आपने कभी उसे सुना है, से यस और नो, कभी आपने सुना है कि नहीं सुना है? मैक्सिमम सभी कोई सुने होंगे। यस यस सर, नकत यस सर, ओनली टू गाइस, ओके, सिर्फ सर वही सुनाई देता है और कुछ सुनाई नहीं देता है, ये भी बात सही है, और कुछ सुनाई नहीं देता है, वेरी गुड। ओके, और कुछ सुनाई नहीं देता है सर, टुडे आई एम हियरिंग, और दैट्स व्हाई, देखो ना बारिश हुआ है ना, इसीलिए मैं सोचा कि इस पोएम को मैं पढ़ाता हूँ, आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आएगा और आप इसे क्या करोगे, एंजॉय भी करोगे। ओके एवरीवन, सो इट इज अ हाई टाइम टू रीड दिस पोएम, सो आर यू रेडी एवरीवन, कैन वी स्टार्ट? चलिए अब देखते हैं, तो यहाँ तक हमने जो पढ़ा, ठीक है, अब उसके बाद आगे, व्हाट थॉट फ्लैश थ्रू योर माइंड एज यू हर्ड दिस मेलोडी ऑफ नेचर, ठीक है ना, आपके दिमाग में उस समय में क्या चलते रहता है, ठीक है ना, क्या सोचते हो आप, ठीक है, जब ये मेलोडी सा नेचर का, जो ये नेचर का सबसे अच्छा, ठीक है ना, क्रिएशन जो आपको लगता है, आदिति राज, यस, ओ अब समझ में आ गया कि मैं क्यों आपको ये पढ़ा रहा हूं, अब समझ में आया ना आदिति, आदिति ने टेक्स्ट किया है कि सर अब मेरे को समझ में आया कि आप क्यों ये पढ़ा रहे हैं पोएम। ओके, सो नाउ लेट अस, नाउ गाइस ओनली यू हैव टू फोकस ऑन योर स्क्रीन, डोंट मैसेज, ओके ओके एवरीवन, ओनली फोकस, अब अपने स्क्रीन पे फोकस करो और इस चैप्टर, ये पोएम को भी हम लोग को कंप्लीट करना है। ओके एवरीवन, ओके चलिए, तो ये हम लोग पढ़े, ठीक है, कि क्या आपके माइंड में चलता है, रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाट द पोएट ड्रीम ऑफ व्हाइल लिसनिंग टू द रेन, ठीक है ना, तो पोएट जो है हमारे, ठीक है ना, वो कैसा फील करते हैं, ठीक है, इस पोएम को हम लोग पढ़ेंगे और समझेंगे। बेसिकली व्हाटएवर इट हैज रिटेन, इट इज अ थिंकिंग ऑफ अ
पोएट, ठीक है ना, जो कुछ भी यहाँ पे लिखा गया है ये किसका है, ये पोएट का थिंकिंग है, उनका विचार है। और जनरली क्या होता है ना, ये सब मैक्सिमम लोगों से मिलता रहता है। ओके एवरीवन, सो लेट अस स्टार्ट द चैप्टर एंड अंडरस्टैंड दिस पोएम। व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर्ड ओवर ऑल द स्टेडी स्पेयर्स, ओके फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू अंडरस्टैंड ह्यूमिड। ह्यूमिड मीन्स क्या होता है, मॉइस्चर, यू नो वेरी वेल गाइज, मॉइस्चर होता है ना। व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर, ओवर मीन्स क्या होता है, चारों तरफ, मूव अराउंड समथिंग, चारों तरफ देखते हो ना आसमान में, ठीक है। ओवर ऑल द स्टेडी स्पेयर्स, स्टेडी मीन्स क्या होता है, स्टार, ठीक है ना, ओवर द स्टार, ठीक है, दिखता है ये पूरे चारों तरफ से ह्यूमिड, देखते हो ना अंधेरा, ठीक है। एंड द मेलकोनी डार्कनेस, मेलकोनी क्या होता है, मेलकोनी मीन्स होता है ना सैड, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मेलकोनी, मेलकोनी मीन्स सैड, मेलकोनी मीन्स क्या होता है, सैड, ठीक है ना, काफी ज्यादा डार्कनेस रहता है, ठीक है। जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, और ऐसा लगता है ना कि ऊपर से कोई रो रहा है, ठीक है ना, समवन इज क्राइंग, कोई रो रहा है और उसका आंसू क्या हो रहा है, नीचे गिर रहा है। ओके एवरीवन, ओके समझ में आ रहा है ना आप लोगों को। व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर्ड ओवर ऑल द स्टेरी स्पेयर्स एंड द मेलकोनी डार्कनेस जेंटली वीप्स इन रेनिंग टीयर्स, ठीक है ना, तो ये उस समय की बात है, ठीक है, कि जब आप आसमान में देखते हो आपको क्या देखने से लगता है कि पूरा आसमान में क्या है, ब्लैक ब्लैक क्लाउड है, क्लाउड है, समझ में आ रहा है ना, शैडो मीन्स समझना, यहाँ पे शैडो मीन्स क्या होता है, ब्लैक क्लाउड, ओके, यहाँ पे शैडोज का मतलब क्या है, ब्लैक क्लाउड, यू हैव टू राइट ईच एंड एवरी वर्ड गाइज, तब समझ में आएगा अच्छे से, गेटिंग, तो समझिएगा फिर से, तो क्या होता है आसमान में क्या है, पूरा ब्लैक क्लाउड्स, ठीक है, पूरा छाया हुआ है और देखने से लगता है ना, क्या लगता है कि बहुत ही ज्यादा सैडनेस है, ठीक है, आसमान में, ठीक है। और क्या होता है कि जब बारिश होता है तो लगता है कि कोई क्या कर रहा है, समवन इज वीपिंग, ठीक है ना, आंसू गिर रहा है ऊपर से। व्हाट अ ब्लिस टू प्लेस द पिल्लो ऑफ अ कॉटेज चेम्बर बेड एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हेड। ओके अब देखो सेकेंड वाले स्टंजा को पढ़ते हैं फिर से। व्हाट अ ब्लिस टू प्रेस द पिल्लो ऑफ अ कॉटेज चेंबर बेड एंड द लाई लिसनिंग टू द पैटर्न ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हेड। सेकेंड स्टंजा, ब्लिस, क्या खुशी मिलती है, ठीक है ना, क्या खुशी मिलती है, प्रेस द पिल्लो ऑफ द कॉटेज चेंबर बेड, ठीक है ना, पिल्लो पे सोना जब बारिश हो रही है उस समय पे सोने में, ठीक है, ये बहुत ही ज्यादा क्या मिलता है, अपने बेड में सोने पे जब बारिश हो रही हो उस समय उसको एंजॉय करते हुए अपने बेड पे, ठीक है ना, पिल्लो को, ठीक है, पिल्लो पे सर रखकर या हाथ को रखकर उस पर, ठीक है, सोने में कितना एंजॉय मिलता है। ओके एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर्न ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवरहेड, ठीक है ना, और देखते हो रूफ पे क्या होता है, जब बारिश की बूंद पड़ती है टक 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 आता है ना आवाज, तो सॉफ्ट सा आवाज सुनने में ना बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है, वही बात यहाँ पर कही गई है। आई होप ये दोनों स्टेज आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा, समझ में आ रहा है गाइस, पहले में ये आसमान के बारे में बताया, ओके, सेकेंड वाले स्टेज में किसने और बताया, ठीक है ना, ये हम लोग का थिंकिंग कैसा रहता है जब बारिश होती है जनरली उस समय, कहां पे प्रॉब्लम है अप्रूवा, टेल मी, रेज योर हैंड, आई विल, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी अप्रूवा वेयर यू आर नॉट गेटिंग, फर्स्ट स्टेंजा देखो, फर्स्ट स्टेंजा में ना बताया जा रहा है द वेदर ऑफ क्लाइमेट, ओके उसके बारे में ध्यान से समझना, जब देखते हो ना बारिश होने से पहले काफी ज्यादा क्या होता है एटमोसफियर, आप वेदर जनरली देखोगे तो काफी ज्यादा ब्लैक क्लाउड्स आ जाता है ना, चारों तरफ क्या होते हैं, फैले हुए रहते हैं, ओके चारों तरफ क्या होते हैं पूर्वा, तो फैले हुए रहते हैं, होते हैं ना आसमान में, जब तो वो बता रहा है कि जब बारिश होती है, ठीक है ना, तो ऐसा लगता है कि कोई क्या हो रहा है ना ऊपर से वीप कर रहा है, रो रहा है, ओके अब समझ में आया फर्स्ट स्टेंजा अपूर्वा, क्लियरली, वेरी गुड, अब देखो सेकेंड वाले स्टेंजा को फिर से देखना, अब देखो ये तो बारिश हो रही थी, दूसरे वाले में अब आते हैं उसको समझते हैं, दूसरे वाले में क्या कर रहा है, व्हाट अ ब्लिस टू प्रेस द पिल्लो
ऑफ अ कॉटेज चेंबर बेड. देखो कॉटेज चेंबर बेड होता है ना जो आपका बेडरूम है उसकी बात की जा रही है. कॉटेज चेंबर बेड मीन्स जो आपका बेडरूम है, ठीक है ना. तो कितना खुशी मिलता है जब बारिश हो रही हो उस समय आप अपने रूम में क्या रहते हो ना, सोए हुए रहते हो तकिए पे सर रख कर. अरे बात समझ में. एंड द लाई लिसनिंग टू द पैटर. पैटर मीन्स होता है ना जो आवाज आता है, साउंड ऑफ रेन, ठीक है ना. एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हेड. जो छत होता है जनरली आप देखते हो किसी का वन फ्लोर है तो जो बारिश हो रहा है तो उसका आवाज उसके छत पे तो सुनाई देता होगा ना, ठक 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 ठक, या विंडो से बाहर सुनाई देता है ना, तो सुनने में बहुत ही अच्छा लगता है. यही बताया गया है, सॉफ्ट उसका आवाज रहता है, ठीक है, सुनने में बहुत अच्छा लगता है. क्लियर समीर, क्लियर हुआ? हाँ, वही साउंड ऑफ रेन पैटर्न में सुनता है. नहीं यहाँ पे ना यूज किया गया, देखो लाइक का एक ही मीनिंग नहीं होता सृजा, ठीक है ना. ये जो यूज किया जा रहा है ना तो गिरने का यूज किया जा रहा है, ठीक है. यस समीर, हम सेकंड स्टेंजा ही बता रहे हैं आपको. अब चलो इसके नेक्स्ट वाले पे देखते हैं हम. पहले फर्स्ट वाले को तो कंप्लीट करने दो, उसके बाद ना उस पर आएंगे हम लोग सेकंड वाले पे. ओके एवरीवन, यहां तक किसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ? फोर फोर लाइन करके हम लोग देखेंगे इसको. ओके एंड वी कैन अंडरस्टैंड वेरी इजली. Getting everyone? Anyone who has problem? देखो सिंगल्स मीन्स क्या होता है. एवरी, अब सबसे पहले वर्ड समझो. ट्राई टू अंडरस्टैंड, वेरी गुड अप्रूवा. ट्राई टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ वर्ड्स फर्स्ट ऑफ ऑल. इस ये जो पोएम है इसको समझने के लिए पहले ना वर्ड्स को क्लियरली समझो. देखो यहाँ पे एक वर्ड यूज किया गया सिंगल्स. तो सिंगल्स होता है ना, आप जनरली देखिएगा गाँव में जो होता है बोलते हम बना हुआ रहता है, झोपड़ी के ऊपर लगाया जाता है. अब देखते हो ना सिंगल्स टाइप का जो जनरली गांव में आपको देखने को मिलता है. ओके और उसपे जब पड़ता है बारिश की बूंद तो क्या करती है, हल्की हल्की आवाज करती है. सिंगल्स किस किस को समझ में आया? गांव में देखते हो ना तो एक जो वो नहीं होता है, आई एम जस्ट टेलिंग. ओके आई एम जस्ट टेलिंग यू, यू विल अंडरस्टैंड, आपको समझ में आएगा. ओके देखो सिंगल्स क्या होता है. सिंगल्स तो आप गांव में देखोगे ना जनरली उसे क्या बोलते हैं हम हिंदी में भी, आई एम जस्ट फॉरगेटिंग द नेम. ओके सिंगल्स उसी को बोलते हैं ना जिसपे वो आप देखना ना कि जो होता है ना उन लोग का गांव में जो रहता है मिट्टी का घर रहता है उसके ऊपर जो लगा हुआ रहता है, ठीक है ना. करकट नहीं होता है, करकट टाइप का नहीं होता है वो, जनरली आपके ईंट का पका हुआ रहता है, ठीक है. और पहले उसी से घर, नहीं करकट नहीं बोलते हैं, छप्पड़, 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 यस आदित्य वेरी गुड, छप्पड़ उसे बोलते हैं. ओके उसी को सिंगल्स बोला गया है आपको. हाँ सृजा उसे खपड़ा भी बोलते हैं शायद, सही यही. तो अब समझ में आया ना. तो देखो एवरी टिंकल ऑन द सिंगल्स, ठीक है ना, जो बारिश की बूंद पड़ती है, ठीक है, टिंकल ऑन द सिंगल्स जो पड़ती है हैज एन इको इन द हार्ट. और वो जो पड़ती है ना तो उसका जो आवाज आता है वो मेरे दिल में, ठीक है ना, दिल में वो घुसता है, हार्ट में घुसता है. खपड़ा भी बोलते हैं. ओके गाइज आई एम गेटिंग, खपड़ा बोलते हैं, छपड़ोल भी बोलते हैं. ओके एवरी वन आई एम जस्ट गेटिंग, थैंक यू, थैंक यू फॉर मेकिंग मी अंडरस्टैंड. छपड़ोल भी बोलते हैं. ओके आई होप अब आप लोग ये सिंगल्स का मीनिंग नहीं बोलोगे. ओके तो एवरी टिंकल ऑन द सिंगल्स, तो देखो जो बारिश की बूंद है जब उस पर पड़ती है ना तो वो बोल रहे हैं ना, राइटर बोल रहे हैं, ठीक है, जो पोएट है वो बोल रहे हैं कि उसका जो आवाज आता है ना वो मेरे दिलों में, हर्ट में बैठ जाता है. एंड अ थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज, ठीक है ना. अब यहाँ पे जो बोला गया है थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज, ओके इसको समझते हैं. एंड अ थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज इनटू बीजिंग बीइंग स्टार्ट. अब देखो क्या होता है ना, और थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज और क्या होता है ना, बहुत सारे बारिश के बूंद उस पर पड़ते रहते हैं और वो भी क्या कर रहे हैं ना, स्टार्ट है, ठीक है ना, हमें प्लेजर देने के लिए, खुशी देने के लिए. ओके गेटिंग, अब देखना इस वाले वर्ड को समझना. एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शन वेव, वेव मीन्स क्या होते हैं, बुनकर होते हैं. एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शन वेव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ, ठीक है ना. और वो बता रहे हैं देखो जैसे एयर से थ्रेड होता है ना उसमें और वूफ में. एज आई लिसन टू द पैटर्न ऑफ द रेन अपॉन द रूफ,
तो दिल को ये अपने फीलिंग को बता रहे हैं कि मेरे को सुनने के बाद में बहुत ही ज्यादा अच्छा फील आता है, ये सब बता रहे हैं कब, जब मैं सुनता हूँ बारिश की बूंद की आवाज को अपने छत पे। ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Now in my memory comes my mother. अब देखो इनको बचपन की बात याद आती है, ठीक है? Okay everyone. Now in my memory comes my mother as she used to years ago. बहुत पहले, ठीक है ना? बहुत साल पहले, ठीक है? Now in memory comes my mother as she used in years ago. ठीक है? अब उनकी माँ नहीं है, ये बता रहे हैं, ये भी समझिएगा, ठीक है? इसके बारे में आप सबसे पहले समझिएगा। Agon means क्या होता है? बहुत पहले, बहुत साल पहले, ठीक है? To regard the darling dreamers, ere she left them till the dawn, oh I feel her fond look on me as I list to this refrain which is played upon the singers by the pattern of the rain. अब देखो इस stanza को अच्छे से समझना, ये थोड़ा सा difficult है। Now in memory comes my mother, ठीक है ना? अब लिखते वक्त he is going to just think about his mother, वो अपनी माँ के बारे में सोच रहे हैं, और वो क्या कर रहे हैं कि as she used in years ago, बहुत साल पहले क्या होता था कि जब बारिश होती थी और मैं क्या करता था ना, सोया रहता था, ठीक है? तो मेरी माँ मेरे को जगाने के लिए नहीं आती थी, वो मुझे क्या करती थी, छोड़ देती थी कि क्या करूँ मैं, ठीक है, क्या करूँ कि मैं ड्रीम देखूं, अच्छे से एंजॉय करूं बारिश को, ठीक है? रिफ्रेन मींस क्या होता है? रिपीटेड साउंड, ठीक है? तो अब देखो एज आई लिस्ट मींस क्या होता है? लिसन। यहाँ पे लिस्ट जो वर्ड दिया गया है उसको समझिएगा पहले ध्यान से। लिस्ट मींस क्या होता है? लिसन। यहाँ पे लिस्ट वर्ड जो है इसका मतलब क्या है? लिसन। एज आई लिसन टू द रिफ्रेन मतलब बार बार जो रिपीटेड साउंड सुनते हैं उसी को रिफ्रेन बोला गया है। विच आई प्लेड अपॉन द सिंगल्स, जो कि क्या होते थे? बजते थे। वो साउंड कहाँ पे ये बजते थे? तो सिंगल्स पे बजते थे, बाय पैटर्न ऑफ द रेन, ठीक है ना, बारिश के बूंदों से। ओके एवरीवन, सो आई होप आप लोगों को ये पोएम अच्छे से समझ में आया होगा। आर यू गेटिंग एवरीवन? टेल मी गाइस, तो देखो ओवरऑल अगर ये पोएम की बात करते हैं ना, तो इस पोएम में हम लोग बोलेंगे रिफरेंस मिस होता है ना, अ रिपीटेड ऑफ साउंड, ठीक है ना, अ रिपीटेड साउंड ऑफ रेन। आई एम जस्ट टेलिंग यू, मैं फिर से बता दे रहा हूं। ओके वंस अगेन आई विल स्पीक, एनीवन प्रॉब्लम गाइस? Oops, word use किया गया है। ओके देखो तो यहाँ पे ना, यहाँ पे जो बोला गया है फिर से सुन लो, क्या रिपीटेड का यूज किया गया है ना, रिपीटेड मींस होता है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिपीटेड? रिपीटेड मींस होता है ना, रिफ्रेन मींस होता है रिपीटेड साउंड, उसी को बोलते हैं। उफ मींस होता है कपड़ा, ठीक है? उफ मींस क्या होता है? कपड़ा। आदिति कपड़ा को बोलते हैं। यस आदित्य स्पीक। नो सर आई हैव नो प्रॉब्लम। ओके वेरी गुड, इज देयर एनीवन? अब देखो इसको एक बार समरी से समझते हैं, ठीक है ना, समरी क्या बोलता है इस पोएम का, बस ये समझना हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर अस। तो देखो बेसिकली ये जो पोएम है ना, ठीक है, इसमें जो पोएट है वो अपने बारे में बतला रहे हैं, he is telling about that how much he enjoy when rain is going on, ठीक है, जब बारिश होती है तो कितना enjoy करते हैं, इसके बारे में बताया गया है। ओके वो बता रहे हैं अपने बारे में कि जब बारिश स्टार्ट होती है तो उसको वो काफी ज्यादा enjoy करते हैं। इवन बचपन में क्या होता था कि जब वो
ठीक है, सुबह में आप जनरली देखते हो ना हम लोग यहाँ क्या होता है, अगर सुबह में दिन में अगर बारिश होने लगे सुबह में, तो जब टाइम हो जाता है उसके बाद हमारी माँ क्या बोलते हैं, उठो स्टडी करो, करने के लिए बोलती है ना, बट उसकी माँ कभी भी उसको, ठीक है ना, उनकी माँ उनको डिस्टर्ब भी नहीं करती है कि उठिए और उठकर आप स्टडी करो, ठीक है ना। तो वो सारा बात बता रहे हैं कि वो अब सिंगल्स पे बारिश की बूंद को सुनते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है ना कि वो इको प्रोड्यूस कर रहा है कहाँ पे, इन हिज हर्ट, उनके हर्ट में। ओके एवरीवन, सभी को समझ में आ रहा है, गेटिंग? चलिए, एवरीवन इज गेटिंग, ओनली अपूर्वा आदिति, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। माई वॉइस इज नॉट लैकिंग, गेटिंग सर, कनिष्का वेरी गुड वेरी वेल, सृजा यस सर आई गॉट इट, इवनिंग इज क्लियर, नखत okay, now it's turn to Nakhat because she wanted to speak yesterday, she told me sir I have to speak but because lateness of time I did not give her time for speaking, so today she will speak the summary of the little girl. Okay Nakhat, are you ready? Anuja ko koi problem hai pehle usko dekh lete hain uske baad. Sir, last stand look on him, on me. Sir, इसका मतलब क्या होगा? This is, फिर से रुको, देखते हैं, हम देखते हैं। I feel her fond look on me. ठीक है ना, वो अपनी माँ के बारे में दिखा रहे हैं कि मतलब यही स्टेंजा में तो बताया जा रहा है ना कि वो क्या, कि उसको बारिश पसंद है, ठीक है ना, तो वो क्या करती है देखकर अपने, ठीक है ना, सन को वो क्या करती है, लीव कर देती है, उसे डिस्टर्ब नहीं करती है, दिस इज द मीनिंग, गेटिंग? ओके, सो नखत इट इज योर चांस फॉर स्पीकिंग द समरी, सो विल यू स्पीक? So start. Wait. Yes, okay, sir. Speak the summary of the little girl. So this is the story of a little girl whose name is Kezia. Kezia has a misunderstanding about her parents, that her parents does not love her, but that was not true. She always saw her mother as reading and her father as stretching. When she is in the front of father, she well very upset and terrible. When she thinks about her father, she thinks about a giant. When she saw her father, she left from there. One day, her grandmother told her about her father's birthday, which was on the next week, and she suggested her to give cushion as gift. She started preparing a cushion. She stitched the other three sides of the cushion, and then the time was to fill the cushion with, which was the big matter. She wandered in the search of her grandmother, but she was not there. She reached her mother's room. Then there she finds very fine pieces of paper. She gathered them, tore them into tiny pieces, fill, and then tie the other side. That night her father won the papers, which was very important for him, but that was stole by Kezia, which when her mother asked to her, he was caught. Mother called in the front of her father. Her father asked her. She was afraid and hid herself with a blanket.
her father come into her room and beat her with a ruler on her palms. After hours, her grandmother come and saved her. Then he saw his neighbor MacDonald, who has 5 children, who was playing with them. Then she thinks about herself. Suddenly, one day her mother become ill, and her grandmother went to hospital. Then she was alone with her cook. During daytime, everything went well, but during night time, Kezia found it hard to sleep. She had a nightmare of Butker holding a knife and a rope, and she was not able to move here and there in the place of Butker. That was her father, who had come in the with candle in his hand. He blew the candle. Then her father saw her very afraid. She took her to her room, to his room. He gave her a comfortable place to sleep. Then she realized her father's love. Sir? Very good, Nakhat. You have spoken really stupendous. Okay. And yes. Very good. Now it's turn to Srija. So may I? Yes, yes. It was a story of a little girl whose name is Kezia. She thought that her parents was very rude. They don't love her. When her father go to office, she feel very relaxed. And when he came, she was become stressed. On Sunday, her grandmother told her to go in hall and talk to her parents. But when she come in hall, she saw that her father was resting and her mother was reading newspaper. Day by day, condition becomes critical, her fearness increasing towards her father. One day in cold, she talked to her grandmother. Her grandmother told about her father's birthday. Her grandmother suggested her to prepare a pushes for her father. She decided to prepare it and stitch three sides of the cloth. For completing the pushage, she used her father's important paper. Everyone found the paper. At last, her mother came and asked Kezia about the paper. And Kezia told everything that she do with paper. She tear the paper and used in pushes. Her mother told him that come in dining room to talk to her father. When she come in dining room, her father asked him that you do it, Kezia. So she whispered and say that no, I don't do this. And then her mother said him to go to room and take the rest papers. She go to room and crying. After a few minutes, her father came and punished her for this mistake. And then her mother, sorry. Yes, speak. You are speaking well, good. Bit up. Okay, sir. Sir, actually, wo hesitation. कोई नहीं होता है ओके बट यू आर स्पीकिंग रियली वेल सर इसके बाद मतलब नेक्स्ट टाइम सर पूरा कंप्लीट कर देंगे ओके नेक्स्ट आफ्टर दैट नेक्स्ट गाइस सर मे आई यस सर दिस इज अ स्टोरी ऑफ अ लिटिल गर्ल हुज नेम इज केजिया who on account of little misunderstanding about her father, usually reminded is scared of him. She kept a distance from him. Whenever he would be at a home, she considered him to be as a big giant. She would often get nervous and stutter while talking to him. Once, she was kept indoors on account of being affected by cold. Her grandmother advised her to make a gift for her father's birthday next week. She suggested she should make a pin cushion for him.
Kezia made a beautiful pincushion, but she inadvertently made a mistake. She filled it with a paper that her father's important speech on it. She was punished for that. This incident further estranged Kezia from her father. She would often look at his neighbors, the McDonald's, playing joyfully in their lawn. Mr. McDonald's was such a good father and played so lovely with his children. She wondered, he might be a different sort of father. Once her mother fell ill and get hospitalized, she was left alone at the home under the care of a cook. At night, she had a nightmare and woke up screaming. She found her father standing by her bedside. She picked her up and took her to her room. She stuck up in his bed and soon fell asleep. Kezia felt secure lying near him. She realized her father was not as big as a giant. She felt the beating on her father's loving and a large heart. Finally, she realized her father was also very lovely. Very well. Sir, the story, The Little Girl, was written by Franklin Mansfield. From the some of the student background is coming on. Okay, so first of all, except that the person who is speaking, everyone has to unmute your mic, okay? Okay, continue. I think Akshar, sound is coming from your side, right? Yes, sir. So, mute yourself. Don't sit, guys, such a place where voice is coming on, okay? You have to get study in a lonely place where you are getting peace. Jahan pe aapko shanti hai, wahan pe baith ke padho. Ki problem na ho. Okay, sir. I am ready. Next. Sir, I am ready. Okay, speak. The story, The Little Girl, was written by Catherine Mansfield. It was a story of a girl whose name was Kezia. She feared much from her parents because she can't judge that why her parents shouted on her. She realized that they don't love her. She was feared from her father more than her mother. She felt very relaxed when her father went to the office and felt very stressful when her father came back from the office. One day, her grandmother told her that your father's birthday was in next week and also suggested her to give a cushion of yellow silk cloth to her father on his birthday. One day, her grandmother take a double cotton and stitched it from three sides, and then she started to finding her grandmother. You are speaking from your own self? Yes, sir. Very good. Speak. Take a suggestion that she has to fill inside the cushion. But her mother went to the garden to walk. Then she went to the room of her mother and took some waste paper from the table and teared it into very small pieces. Then she filled the cushion by it. After some time, when her father was started finding his important documents of his speech, then she told all the event that happened to her mother. Then her mother said to him to come in the dining room. Her mother ran to her father and explained all these things. When she came to the dining room, her father asked him did you do that? So she said no. Her mother then sent him to his bedroom to take the remaining part away.
she went to her bedroom. Make me understand in Hindi. Akshar, make me understand in Hindi. Because I have doubt. Make me understand in Hindi. चलो हिंदी में बताओ, जहां जहां तक बताया ना उसके बाद हिंदी में बताओ सर. बताओ सर. वो उसके बाद डायरी में उसकी माँ उसको बुलाती है और कहती है कि डाइनिंग रूम में आओ. और जब वो डाइनिंग रूम में जाती है तो पापा उसके पूछते हैं कि क्या तुमने ये किया है. तो वो कहती है नहीं, मैंने ये नहीं किया है. वो हकलाते हुए क्योंकि वो अपने पापा से बहुत डरती थी. और सर और ओके, ट्राई टू स्पीक इन अ गुड वे. ओके सर. यस सर. गुड. But try to improve yourself while speaking. Apurva. Sir, I can speak. Yes, Apurva. I can speak. Now it's turn to Apurva. Okay, Apurva. First of all, you have to tell me how many questions you have solved wrong in your English test examination. English test examination में आपने grammar के especially कितना question wrong बनाया था? Sir, one. One or two. No sir, wait. Sir, वो grammar का question number. अपुर्वा, first of all वैसे जगह पे बैठो, आप यहाँ से sound ना आए, ठीक है ना? आप ही की तरफ से sound आ रहा है ना? Yes sir, wait. Can I unmute you? Once again. Okay, start speaking, अपुर्वा. Yes, sir. In this chapter. First of all, कौन-कौन से question में problem हुआ था? याद है? One question, sir. Sir, आपने class 10th में grammar का sir आपने बताया था ना? Yes. तो sir भैया ने मुझे बताया तो sir मैंने match किया answer तो four number question मतलब four number answer wrong था. गलत करना. Okay. Let us see that. चलिए. सर बोलू समरी. इन दिस चैप्टर द लिटिल गर्ल टू टॉक अबाउट अ गर्ल हुज नेम इज केजिया. केजिया वाज अ लिटिल गर्ल हु लिव्ड विद हर मदर, हिज फादर एंड हर ग्रैंडमदर. शी वाज अफेयर्ड ऑफ हर फादर. शी यूज्ड टू फील रिलीफ ऑन सीइंग हर फादर गो टू हिज ऑफिस. केजिया वाज सो अफेयर्ड ऑफ हर फादर दैट शी shuddered in front of him. He appeared to her a harsh, rude and critical. Her grandmother wanted her to understand her parents better and would ask her to go to the drawing room to chat with her parents. But she found them indifferent towards her. One day, grandmother suggested that she should prepare a pin cushion of her father's birthday. Kezia starts preparing to make a fun cushion, but that's a problem. What to fill it with? Kezia go to the grandmother room, but grandmother was not present. The grandmother was out in the garden. She wandered into mother's bedroom to look for a scarf. Kezia take scarf and tore them into teeny pieces and fill with the pin cushion. The night, the family members was so few and cried because the father's great speech for the pot authority has been lost. When Kezia breaks down into the teeny pieces of scarves, his father and her very important scarves, his father has a very important speech in it. Room search, servant questions. Finally, mother came into Kezia's room. Oh, yeah, she said, I tore them up for my surprise. What? Screamed mother. Come straight down to the dining room. Mother go up to her room and fetch the damn thing. Then the father came into the room with a ruler in his hand. Down came the ruler on his little pink palm. She was a very crying arse. Grandmother had wrapped her in a shawl. The McDonald's lived next door. They had five children. The father sleep her the baby, and the children also play happy with his father. Suddenly, one day, mother become ill, and
The grandmother went to the hospital. The Kezia was left alone in his house, and she appeared to the nightmares. Very good. Very good. But the same nightmare, the vulture with a knife and a rope who came near, smiling the dreadful smile. In sometimes the father has come in the Kezia's room, bent down and caught up the child in his arms, carrying her along the passage to the big bedroom. Okay, guys. So very good, Purva, you are speaking very well. Okay, and guys, as you all are speaking, it seems very well. Okay, because you are completing each and everything. और काफी अच्छा लग रहा है आई एम सॉरी बिकॉज वी हैव लैकनेस ऑफ टाइम डेफिनेटली आई विल हियर फ्रॉम ईच एंड एवरीवन गाइस ओके डोंट वरी अबाउट इट दोज स्टूडेंट्स दे आर लेफ्ट ओके आई विल आल्सो आस्क फ्रॉम देम बट नॉट टुडे बट व्हेन आई विल गेट टाइम ओके ये जरूरी थोड़े है कि मैंने अगर आज पूछ लिया तो आज के बाद फिर मैं नहीं पूछूंगा डेफिनेटली आई विल आस्क ठीक है बिकॉज राइट नाउ इट हैज केप्ट इन योर माइंड ये अब आपके माइंड में है जैसे आपने स्टोरी को बोला और एक से दो बार बोल रहे हो रिजल्ट यू विल गेट रिजल्ट सृजा वेरी सुन ओके आप लोगों का रिजल्ट ठीक है बहुत जल्द मिल जाएगा वेरी सुन ओके ओके नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड कनिष्का आयुष आई विल गिव चांस टू यू ओके इन द नेक्स्ट क्लास ओके गाइज सॉरी फॉर टूडे यस अपूर्वा सर नेक्स्ट क्लास में सर बिहाइव होगा ग्रामर या मूवमेंट तो उसमें कभी नेक्स्ट क्लास जो होगा ना आपका जनरली वो हम सोच रहे हैं कि आप लोग का प्रैक्टिस करवा दें टेंस का राइट और उसके बाद हम लोग ग्रामर स्टार्ट कर देंगे फिर नरेशन ओके एवरीवन फ्यूचर टेंस तो नहीं हुआ आपने और फ्यूचर टेंस कंप्लीट नहीं हुआ है आप लोगों में नो सर प्रेजेंट और पास्ट हुआ है सर और फ्यूचर टेंस अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ है आप लोगों में No, sir. Okay. No, sir. Future tells आप लोगों में चलेगा. Okay, everyone. Next class. Okay, sir. Okay, guys. Now, listen that. What is your homework? You have to complete the question answer of poem. Okay, and as well as that little girl. ठीक है ना? वो the little girl का भी आप लोगों को question answer complete करना है. Yes, definitely. I will give chance to everyone, guys. Sorry for today. Okay. ओके तो इसका आप लोग क्वेश्चन आंसर आप लोग कंप्लीट कर लेना और फ्यूचर टेंस एक क्लास का टेंस को कंप्लीट कर देंगे और नेक्स्ट क्लास वी विल डू प्रैक्टिस वी विल सी लॉट्स ऑफ क्वेश्चन रिगार्डिंग टेंस ओके टेंस का आप लोग बहुत सारा क्वेश्चन देखेंगे और समझेंगे ओके गाइज चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं क्लास को हैव अ नाइस डे टू ऑल ऑफ यू थैंक यू एवरीवन गाइज एंड क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करना है इसका ठीक है नो सर सेंड करना है मतलब लिखकर क्वेश्चन आंसर हां क्वेश्चन आंसर करके सेंड करना है ओके गाइस आज के लिए इतना ही रखते हैं हैव अ नाइस डे टू ऑल ऑफ यू बाय बाय टेक केयर एवरीवन